नमस्ते दोस्तन, स्वागत है आपका पीसी बिल्डर बॉय पर मेन हुन। और आज हम बनाने वाले हैं एक ज़बरदस्त गेमिंग एडिटिंग पीसी बिल्ड अंडर 40,000 रुपीस। और सबसे बड़ी बात इस बिल्ड का हार्ट है AMD Ryzen 5 5500 CPU, जो आपको गेमिंग के साथ साथ एडिटिंग और मल्टीटास्किंग में मास्ट परफॉर्मेंस देगा। और हाँ, सारे पार्ट सिर्फ अमेजोन से लिए गए हैं ताकि आपको इजीली मिल जाएं। सबसे पहले आता है हमारा प्रोसेसर AMD Ryzen 5 5500। इसमें आपको मिलते हैं 6 cores और 12 threads, boost clock 4.2 GHz तक, और गेमिंग के लिए ये एक दमदार CPU है। प्राइस लगभग 9,000 पर 10,000 के आसपास अमेजोन पर। अब CPU के साथ compatible मदरबोर्ड लेना ज़रूरी है। हम यूज़ करेंगे B450 या B550 चिपसेट मदरबोर्ड, जैसे MSI B450 Tomahawk Max 2 या ASRock B550M HDV। प्राइस 7,000 8,000। RAM मेमोरी के लिए हम लेंगे 16 GB 288 DDR4 RAM, 3200 MHz Jace Corsair Vengeance या XPG Adata। Price 3,500 to 4,000। Storage. अब बात करें fast storage की 500 GB NVMe SSD, जिस Crucial P3 Plus या WD SN570। Gaming और Windows दोनों के लिए fast boot और load time. Price 2,500 to 3,000। सबसे important part GPU। अब आता है सबसे important part NVIDIA RTX 3056 की बाय। ये आपको देता है smooth 1080p gaming with ray tracing support। Amazon पर इसका प्राइस अराउंड 20,000 21,000 है। और RX 6600 लगभग 17,000 पर, दोनों 1080p गेमिंग के लिए मस्त है। अब आते हैं कैबिनेट की बात पर। यहाँ आपके पास दो ऑप्शंस हैं। 1 एंट स्पोर्ट्स क्रिस्टल Z2 मिड टावर टेम्पर्ड ग्लास डिज़ाइन, अच्छे एयर फ्लो के साथ आता है और प्री इंस्टॉल्ड फैंस भी मिल जाते हैं। गेमिंग लुक के लिए ये बढ़िया है। 2 Zebronics Mercury। ये थोड़ा बजट फ्रेंडली है और बेसिक डिज़ाइन के साथ आता है। अगर आप पैसे बचाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी अच्छा है। मेरी राय में अगर आप थोड़ा प्रीमियम लुक चाहते हैं तो एंटी स्पोर्ट्स क्रिस्टल Z2 लीजिए, वरना बजट बचाना है तो Zebronics Mercury काफ़ी है। बट 8 बजट कैप। पावर सप्लाई के लिए 550 वाट 80 प्लस ब्रॉन्ज PSU Jace कूलर मास्टर या Corsair CV550। प्राइस टोटल 4,000 5,000। तो दोस्तन टोटल कॉस्ट लगभग 38,000 to 40,000 के अंदर आ जाती है। और इस बिल्ड से आप easily 1080p ultra settings पर GTA V, Valorant, PUBG PC, Cyberpunk और latest AAA titles खेल पाओगे। Editing और rendering के लिए भी एक solid budget build है। तो दोस्तों ये था हमारा AMD Ryzen 5 5500 gaming plus editing PC build under 40,000। आपको ये build कैसा लगा? कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए पीसी बिल्डर बॉय को ऐसे ही और ज़बरदस्त पीसी बिल्ड्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।